So this is a track, and this is our guide. So this is a track for umbrella waterfall. आपको इतनी मुशक्क़त के बाद रिजल्ट भी दिखाया जाएगा. It's not so difficult. ये गुनाहों की सज़ा नहीं है, ये आखिरत की सज़ा. मैं तो लड़कों को कह रहा हूँ, आप दोबारा कहाँ यहाँ पे लाहौर से हैं? जी जी. क्या लेने के लिए? बस इनके बहकावे पे आ गया. डॉक्टर साहब, what is your experience right now? बहुत ज़बरदस्त. मेरे से पूछो भाई गुड हो गया. गुड हो गया. ये टेबल के नीचे से, टेबल के नीचे से. तनवीर भाई, तनवीर, ओए तन्नू, वीडियो बना यहाँ से सच में बना. यकीन करो, लिविंग ऑन द एज. यार जो ना हम सफ़र करके आए ना वो ज़बरदस्त था. अब ये जो है ना ये अजाला उसका. नीचे उतरने को बंदा उतारा, चढ़ेंगे कैसे? हाय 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 हाय, वही तो मजा है. ओ गाइस इधर आओ. वो मेरे भाई के पास जाओ. वो मेरे ऐनक वाले भाई के पास जाओ. कार उसके पास उसका आदरा के आ जाना, फिर नहीं होगा. ये हमारे डॉक्टर साहब आए हैं. गुड हो गया, बहुत मजा आया भाई. सबको आना चाहिए यहाँ पे एक दफा लाजमी. हाँ जी वकास भाई, कैसा रहा टूर? बहुत जबरदस्त. गुड हो गया तनवीर भाई, गुड. रोल पे गया पर चस बहुत आई है. ये ठीक है डॉक्टर साहब. हाँ जी डॉक्टर साहब. गुड हो गया तनवीर भाई, गुड हो गया. सबको आना चाहिए यहाँ पे. नहीं आया उन्होंने फसाइए एक बारी. ये जो लोग घुटनों से वेले होते हैं उनके हालात देखिए. हाँ हाँ बन रही है. हाँ जी डॉक्टर साहब. गुड हो गया लाला जी, गुड हो गया. बाबा जी गुड. वही ये अम्ब्रेला वाटरफॉल है. मर रहा है. ये लोकल टैलेंट और ये प्रोफेशनल टैलेंट. ध्यान से ध्यान से. डॉक्टर साहब आ रहे हैं. तो तू आ गया. एक मिनट वीडियो.
हो गया, वजन ना इस पे, रस्सी पे वजन ना, सीधा खड़ा हो गया जा।